दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ को इंक्रीज कैसे कीजिएगा। आप अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ को कैसे बढ़ाइएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका फ़ोन पुराना पड़ गया हुआ है और स्पीकर से आवाज़ नहीं आती है, जब कोई गाना सुनते हो या फिर कोई मूवीज को वॉच करते हो या फिर आप किसी से कॉल पे बात करते हो, तो उस वक्त ना आपके पास ना एक प्रॉब्लम होता है कि आपके फ़ोन से स्पीकर से आवाज़ ही बहुत ही कम आता है। तो ऐसे में दोस्तों इस वीडियो में जो मैं सोल्यूशन देने वाला हूँ ना, उस सोल्यूशन की मदद से ना दोस्तों आपके पास किसी भी कंपनी का फ़ोन क्यों ना हो, वो सेटिंग करने के बाद आप अपने मर्जी से जितना मर्जी उतना आप अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ को ना इंक्रीज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। चाहे आप गाना सुनते वक्त, मूवीज को वॉच करते वक्त या फिर आप किसी से कॉल पे बात करते समय। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, इस वीडियो को दबा के लाइक करना होगा। अब चलेगा जी, बिना टाइम वेस्ट किए नहीं इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए होता क्या है दोस्तों कि जब हम लोग नए नए फ़ोन लेते हैं ना, उस वक्त ना हमारे फ़ोन में स्पीकर नया डाला हुआ रहता है, जिस कारण से हमारे फ़ोन में ना आवाज़ बहुत ही लाउड रहता है, बहुत ही ज़्यादा रहता है। लेकिन जैसे जैसे मेरा फ़ोन पुराना पड़ता रहता है हम लोगों का, तो हमारे फ़ोन के स्पीकर से ना आवाज़ बहुत ही कम होने लगता है। लाइक यहाँ पे आप किसी से बात करते तो उस समय भी यहाँ से जो आवाज़ आता है वो भी कम आने लगता है। या दोस्तों यहाँ से अगर आप कोई गाना सुनते या मूवीज़ को वॉच करते तो यहाँ से स्पीकर का आवाज़ कम आने लगता है। तो दोस्तों सबसे पहला सोल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि मेरे हाथ में एक ये फ़ोन है। अब दोस्तों अगर आप गौर से देखिएगा ध्यान से, तो यहाँ पे जो स्पीकर दिया हुआ रहता है ना, उस स्पीकर के नीचे ना यहाँ पे ना दोस्तों डस्ट जमा हो जाता है। आप देख सकते हैं इस स्पीकर के नीचे ना डस्ट जमा हुआ है। तो इस कारण से आपको फ़ोन में ना आवाज़ बहुत ही कम आने लगता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर भी देखें तो यहाँ पर भी डस्ट जमा हो गया हुआ है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने मोबाइल के स्पीकर को ना क्लीन करेंगे। क्योंकि दोस्तों हमारे फ़ोन में ना जाने कितना सारा डस्ट होगा हमारे स्पीकर में, यहाँ पर और यहाँ पे सारा दोस्तों पानी घुस गया होगा, पानी गया होगा, जिस कारण से भी फ़ोन का स्पीकर ना ख़राब हो गया हुआ रहता है। तो सबसे पहले हम स्पीकर को क्लीन करेंगे। तो क्लीन करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्रोम ब्राउज़र का यूज करेंगे। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे, देन क्रोम ब्राउज़र में आपको सर्च करना होगा माई स्पीकर फिक्स। ये लिख के आप सर्च कीजिएगा तो ये वेबसाइट आएगा। आपको इस वेबसाइट पर क्लिक करना है एक बार। जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे बोलेगा टाइप करने के लिए। जैसे आप इस पर टाइप कीजिएगा तो इस स्पीकर से सादा दोस्तों इस स्पीकर से इन दोनों स्पीकर से अलग अलग तरह के साउंड आएगा, अलग अलग तरीक़ा से ध्वनि रिड्यूस होगा, जिस कारण से हमारे फ़ोन में जो भी कचरा होगा, जो भी पानी घुसा होगा, उसको पहले क्लीन करेगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे एक बार क्या करते हैं, यहाँ पे टाइप कर देते हैं। जैसे ही टाइप करेंगे तो हमारे फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ निकलना स्टार्ट हो गया है और ये अलग अलग तरह का ध्वनि निकालेगा, जैसा कि आप सुन सकते हैं। तो गाइस इस तरह से आपके फ़ोन में आवाज़ निकलेगा, अलग अलग तरीक़ा से ध्वनि निकलेगा। तो इससे क्या होगा, आपका फ़ोन के स्पीकर, नीचे वाला स्पीकर और ऊपर वाला स्पीकर से जो भी धूलकण होगा, जमा हुआ होगा, वो हट जाएगा। आपका स्पीकर यहाँ पे साफ़ हो जाएगा। ठीक है, पानी वगैरह कचरा जो भी होगा वो ख़त्म हो जाएगा। अब गाइस आपको क्या करना है, नीचे की बैक कर देना। ठीक है, अब आपको अपने फ़ोन में आवाज़ को इंक्रीज करने के लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। प्ले स्टोर से आपको एक ऐप को डाउनलोड करना होगा। वो आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। वॉल्यूम बूस्टर लिखें तो ये एप्लीकेशन आ जाएगा। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा। 2 से 3 MB का एप्लीकेशन है। देन आपको इस एप्लीकेशन को वो यहाँ पे क्या करना है, बैक आ जाना है। यहाँ पे कुछ नहीं करना है। अब आपको क्या करना है, सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे आप ओपन कीजिएगा ना तो इस तरह से रहेगा आपको फ़ोन के स्पीकर का आवाज़। अब आपको जितना मर्जी उतना बूस्ट कर सकते हैं अपने आवाज़ को इस तरह से। ठीक है, आप जितना मर्जी उतना अपने स्पीकर की आवाज़ को यहाँ से बूस्ट कर सकते हैं। तो इस तरीक़ा से आपको फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ बढ़ेगा। ठीक है, कोई भी एप्लीकेशन यूज कर लीजिएगा, देन यहाँ पे ये एप्लीकेशन से आप अपने आवाज़ को बूस्ट कर लीजिएगा। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आप इस एप्लीकेशन के सेटिंग में जाइएगा और सेटिंग में जाने का दोस्तों अगर आप यहाँ पे आइएगा, यहाँ पे लिखा है मैक्सिमम अलाउ बूस्ट। तो अगर आप इस पर क्लिक कीजिएगा ना तो यहाँ पे 60% था। आप चाहे तो यहाँ पे 100%
तक डाल सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये दोस्तों बूस्ट करने का यहाँ पे एक तरीका दिया हुआ है। अगर आपको फ़ोन से स्पीकर की आवाज़ बहुत ही कम आ रहा है तो इस तरीक़ा से आप अपने मोबाइल की आवाज़ को इंक्रीज कर सकते हैं, 100% तक इंक्रीज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ना अगर आपके पास किसी भी कंपनी का फ़ोन है जिसमें स्पीकर का आवाज़ बहुत ही कम आ रहा है तो जो मैं आपको सेटिंग बताई हुई है, सेटिंग आप अपने फ़ोन के अंदर में कर देते हैं तो उस फ़ोन के भी स्पीकर ना यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा लाउड बजेगा, बहुत ही डीजे की तरह बजेगा और काफ़ी ज़्यादा आवाज़ हो जाएगा।